अरे ये तो बेबी है। वाह, अरे ये क्या? ये तो बेबी के मकान में स्नैक। ये तो स्नैक बहुत खतरनाक है, ये तो बेबी को खा जाएगा। चलो बेबी की जान बचाते हैं। वाह, कैप्टन अमेरिका, कैप्टन अमेरिका हमारी मदद करो बेबी को बचाने में। चलो स्नैक को मारो। वाह, ये देखो, अब कैप्टन अमेरिका स्नैक को मारेगा और फिर हम बेबी को बचाएंगे। चलो मारो मारो मारो। हाँ, ये तो मकान में घुसा हुआ है। चलो चलो चलो। वाह, थैंक यू कैप्टन अमेरिका। अब तुम यहाँ पर बैठ जाओ। अब स्नैक को हम बाहर पहुंचाएंगे। स्नैक मर चुका है। चलो इस स्नैक को पहुंचाते हैं। कहाँ से पहुंचा है? चलो इसको उठाते हैं और इस ट्रैक्टर ट्रॉली में रखते हैं। वाह, जाओ ट्रैक्टर, तुम इसको लेकर जंगल में घेर खाओ। ये बहुत खतरनाक जंतु है। जाओ। चलो बेबी, अब स्नैक चला गया है, तुम ऊपर से उतर जाओ और बैठ हो जाओ अपने मकान के पास। वाह, अब तुम्हें कोई खतरा नहीं है, स्नैक जा चुका है। चलो आप यहाँ पर बैठ जाओ। वाह, वेरी गुड। अरे बेबी, ओ डॉगी, तुम बेबी का दूध क्यों पी रहे हो? चलो हट जाओ। चलो बेबी, तुम यहाँ से भाग जाओ वरना डॉगी तुम्हें काट लेगा। यहाँ पर जाओ, अपने भाई के पास बैठ जाओ। और बेबी तुम भी इधर बैठ जाओ। लड़ते नहीं है अच्छे बच्चे। आओ चलो और देखते हैं क्या है। आओ जल्दी से बच्चों, चैनल को सब्सक्राइब करो जल्दी जल्दी से। वाह, ये देखो कितने सारे जंगली जानवर। ये तो बेबी को चारों तरफ से घेरे बैठे हैं। चलो बेबी की जान बचाते हैं। वाह, ये देखो तीन कैप्टन अमेरिका। आओ, एक कैप्टन अमेरिका यहाँ पर खड़े हो। दूसरे कैप्टन अमेरिका को बुलाते हैं। वाह, आज बहुत मजा आने वाला है। अब ये सब मिलकर इन जंगली जानवरों को मारेंगे। चलो कैप्टन अमेरिका, तुम भी यहाँ पर आ जाओ। चलो अब इनके साथ हम फाइट करते हैं, लड़ाई करते हैं। वाह, बिशुम बिशुम बिशुम, मारो। वाह, चलो अब तुम इस हाथी को मारो। वाह वाह वाह, ये देखो कैप्टन अमेरिका कैसे मार रहा है। चलो तुम इन तीनों को मारो। वाह, ये देखो सारे जंगली जानवर मर गए हैं। थैंक यू कैप्टन अमेरिका। अब तुम यहाँ पर अपनी जगह पर बैठ जाओ। चलो इन सबको यहाँ से उठाते हैं और बाहर घेर कर आते हैं, वरना ये बहुत खतरनाक जंतु है। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो बच्चों, मेरे प्यारे बच्चों। अच्छी वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करो जल्दी से। मैं और बहुत सारी नई वीडियो बनाऊंगा तुम्हारे लिए। चलो इस बेबी को उठाते हैं और इस बेबी को उठाकर कहाँ पर ले जाएंगे? चलो तुम भी यहाँ अपने भाइयों के पास बैठ जाओ अच्छे बच्चे। वाह, वेरी गुड। ये देखो बच्चों कितने सारे टॉय। ये तो बहुत सारे खिलौने हैं, इनको चलाने में बहुत मजा आता है। ये देखो सुपर बाइक, कार, स्कूटर, ऑटो रिक्शा, ट्रैक्टर, जेबीसी। ये देखो ये कितना खुश होकर बजाता है। वाह, वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड। वाह, ये देखो छोटा सा स्कूटर। ये बहुत छोटा सा है, बहुत प्यारा है और ये जब चलता है तो बहुत मजा आता है। ये देखो हमारे पास ये भी है। चलो अब क्या देखें? वाह, ट्रैक्टर। ये देखो ये ट्रैक्टर बहुत अच्छा चलता है, बहुत बढ़िया ट्रैक्टर है। वाह, वेरी गुड। अब क्या चलाएं? चलो इस रेसिंग कार को चलाते हैं। वाह, ये देखो ये बहुत दूर जाने वाली है। ये देखो, वाह बच्चों, ये देखो ये कितनी दूर गई है। चलो बच्चों जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो मेरे प्यारे बच्चों। जल्दी जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो। अगर तुम सब्सक्राइब करोगे तो मैं कल फिर वीडियो बनाऊंगा। वाह मेरे प्यारे बच्चे, वाह वेरी गुड। ये देखो बेबी को हम उसके घर पर लेकर आए। ये इसकी सुपर बाइक है। चलो इस बेबी को भी यहीं बिठा देते हैं। ये देखो ये सुपर बाइक। और ये क्या है? ये वाह, कैप्टन अमेरिका स्कूटर पर बैठ गया। वाह, अरे नहीं, इधर कहाँ ले जा रहे हो? ये क्या? अरे ये तो जेबीसी है। जेबीसी में शेर रख दिया तुम। ओह नो, तुम जेबीसी में शेर को ले जा रहे हो। चलो वाह। अरे ये क्या? ये तो बेबी के सिर पर बेबी के सिर पर क्या बैठा हुआ है?
वाह, अरे तुमने इसे क्यों ऊपर उठाया? चलो तुम नीचे आ जाओ। अच्छे बच्चे ऊपर नहीं जाते, तुम यहाँ पर बैठो और ये बोल रहे हो तुम इससे खेल लो लेकिन लड़ना मत। वाह, ये देखो हेलीकॉप्टर, एरोप्लेन। वाह, अरे तुम ये क्या कर रहे हो? ये रेत में नहीं चलेगा। चलो इसे यहाँ से जल्दी से हटाओ।